टीचर जी हमको पढ़ाने के लिए। याद रखेंगे लाइफ टाइम हम आपसे जो भी हैं सीखे। ABC 1 2 3 हिस्ट्री और ज्योग्राफी साइंस में होती थी मुश्किल, आपने वो इजी कर दी। करते हैं सैल्यूट जैसे आपने पढ़ाया, लाइफ में कुछ अच्छा कर सके इस लायक बनाया। ABC 1 2 3 हिस्ट्री और ज्योग्राफी साइंस में होती थी मुश्किल, आपने वो इजी कर दी।